नमस्कार, आई होप आप हमारे सारे वीडियोस देख रहे हैं जहां हम आपको दिखाते हैं हाउ योर बॉडी हैज द पावर टू हील इटसेल्फ एंड यूज सिंपल होम रेमेडीज to help yourself heal, and it works. It's effective and very simple. Today we are going to show you how you can use an onion. Yes, an onion steam. I'm just cutting some onion here. प्याज काट रहे हैं हम इस बोल में. वो जो इरिटेटिंग कॉफ होती है जिसकी वजह से आपको परेशानी होती है, द कंजेशन इज नॉट कमिंग आउट, योर चाइल्ड इज हैविंग अ मेजर प्रॉब्लम, बहुत खांसी हो रही है, बहुत सर्दी हो रही है, एंड यू आर जस्ट नॉट बीइंग एबल टू हेल्प योरसेल्फ. व्हाट विल यू डू? आप जाएंगे, दवाइयां लेना चालू कर देंगे. मैं आपको यहाँ पर एक रेमेडी दिखा रही हूँ जहां पर आपको कोई भी दवाई की बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ेगी. डोंट फॉरगेट टू वॉच ऑल आवर अदर वीडियोस. नाउ here I am putting hot water, boiling hot water, and very simple. Traditionally जिस तरह से हम स्टीम लेते हैं, मुंह खोलकर आपको मुंह से स्टीम लेना है, थोड़ा अच्छे से कवर करके. स्टीम बाहर नहीं जानी चाहिए. अनियन से जितना भी जो जूस निकलता है वो सारा स्टीम में जाएगा और वो आपकी छाती में जाकर आपके कंजेशन को खोलेगा, एंड इट हेल्प्स टू रिमूव ऑल द कंजेशन, बी इट योर कोल्ड और योर कॉफ, योर साइनस, माइग्रेन इश्यूज जिससे आप बहुत परेशान हो चुके हैं. डोंट यू वरी, जस्ट डू दिस स्टीम 2-3 times a day and you should be perfectly fine. Now also not to forget, are you okay down? Yeah. Okay, fantastic. Well, अनियन से आपको आंसू आ रहे हैं क्या आयरा? No. बिल्कुल नहीं आ रहे हैं. सो प्याज की वजह से उसको आंसू भी नहीं आ रहे हैं. बढ़िया से वो यहाँ पर स्टीम ले रही है. आप आकर देख सकते हैं. इनफैक्ट यू कैन कम डाउन and have a look as to how she's taking the steam through her mouth. खांसी है तो आप अपने मुंह से जरूर लीजिएगा, और अगर सर्दी है तो आप मुंह बंद करके नाक से इस तरह से स्टीम ले सकते हैं. एंड देन यू कवर योरसेल्फ एंड डोंट लेट द स्टीम एस्केप. यस, इस तरह से हमने बहुत सारी रेमेडीज, अनियन सिरप यानी कि अनियन एंड हनी सिरप, उसके साथ साथ पाइनएप्पल सिरप, and not to forget we have also shown you how to use an onion wrap on your feet. बहुत सारी रेमेडीज आपको मेरे YouTube चैनल पे मिलेगी. Just go ahead and subscribe to it and have a look at all those videos. Of course, the onion steam आप दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं, and as I mentioned, कोई भी उम्र के छोटे बच्चे से लेकर अडल्ट तक सब ये स्टीम ले सकते हैं. It is absolutely without any side effects. If you are somebody who has a problem with onion, प्याज से अगर आपको तकलीफ है और आपको लगता है कि प्याज नहीं इस्तेमाल करना है, the second alternative is cabbage. Yes, पत्ता गोभी. पत्ता गोभी को भी आप काट कर इस तरह से गरम गरम बॉइलिंग वाटर में डाल सकते हैं, and you will get a great result. But onion gives you a little slightly better result. So happy healing to all of you. Take care and namaste.